ऊपर लॉक करना है, नीचे लॉक करने का ये पोजीशन ये है, ऊपर लॉक करने का आपको दिखाई देगा। क्या कर रहे हैं? वाटर पंप। टाइमिंग खोल दो यार। गाइस हम लोग शिफ्ट की टाइमिंग खोल रहे हैं। खोले पीछे बताते, बंद करे। अरे उठे ना रे मेरा, अभी क्या करते रे? वही बोला अच्छे भी करे क्या आपके मुझे बता दो। अरे ఇప్పుడు అప్పుడు అరే ఇది పట్టి चलो गाइस टाइमिंग और खोलने के बाद मिलते हैं। नहीं डालते सॉन्ग में कुछ नहीं डालते, लाइव वीडियो। चलो गाइस जल्दी जल्दी टाइमिंग और खोलेंगे, कहाँ ला दे। ये टाइमिंग चेन का टेंशन है, चेन लूज हो गया, इसलिए इसको खोलना पड़ेगा। फटाफट इसको खोलते हैं, टाइमिंग चेन को खोलते हैं, फिर उसके बाद अच्छे से नीट साफ करके टाइमिंग चेन चढ़ाते हैं। ये टेंशन है गाइस। नंबर लिंक लगा के बोर्ड खोल दिए तो टेंशन निकल जाता, ये गाइड निकल जाता। गाइस इसका टाइमिंग चेन ढीला हो गया था, आवाज़ आ रहा था गाड़ी रनिंग में, तो कस्टमर रिक्वायरमेंट से टाइमिंग चेन में हवा डाल दे रहे। और क्या है बोलता हूँ, गाइड्स पूरा चेंज करना पड़ता है और टाइमिंग तो भी 1,20,000 को टाइमिंग चेंज करना पड़ता। तो कस्टमर ज़्यादा घुमा लिया गाड़ी, आवाज़ ज़्यादा आ रहा बोल के चेंज कर दे रहे। और टाइमिंग चेंज नहीं करे तो कैम टूटने का चांस रहता गाड़ी का। इंजन का कैम्स रहता है, डबल ओवरहेड कैम शॉक रहता है, इसको कैम टूटने का चांस रहता है। इसके बाद टाइमिंग चेंज नया डालना पड़ता है। गिरवा चेंज नहीं है, गाइड्स पूरा डैमेज होता है इसका, पूरा लाइन सा रहता है गाइड्स को, 100% चेंज करना पड़ता है टाइमिंग चेंज वाला। जब गाड़ी का गेट चेन है तो पूरा अप डाउन होता है गेट, हर एक चेन में प्ले आता है। जब प्ले आने के बाद चेंज कर लेना, आवाज़ आता है गाड़ी में जब चेंज कर लेना। तो टाइमिंग चेन का पैकिंग टाइमिंग चेन है, चेन का गेयर है, छोटा गेयर
थोड़ा बोल निकाल देते सर। नया टाइमिंग और डाल रहे हैं। टाइमिंग चेंज नहीं होगा, नया टाइमिंग चेंज होगा। ये यहाँ पे लॉक रहता है उसका, केयर पकड़ लगा। टाइमिंग चेन लगा है यहाँ पे, ऊपर का काम का लॉक रहता है। दो साइड रहता है, एक ही साइड लगेगा, नीचे अलग रहता है लॉक। दो लॉक लगाने के बाद ही टाइमिंग चेन बिठाना पड़ता है। अभी आ रहा है टाइमिंग गाइड बिठा रहे। पूरा MGB का ही डालते हैं, ओरिजिनल मारुति जेन्युइन पार्ट्स ही डालते हैं। क्या कर रहा है तू? I don't know. हमारे स्पोकर लगा दिए, इसको टाइट करना है। अभी तो 6 नंबर लंच पे आता। टेंशन यहाँ पे। हेलो गाइस, क्या बताने वाले ज़्यादा कर नहीं करता। गलत में देख बोल्टा देना है वहाँ इधर में। कौन सा बोल रहे हो? तो सालों में बड़े टाइमिंग अभी तक लगा रहा है अभी ब्रो, याड़ा बटा तुम ब्रो। हाँ हेलो गाइस, ये टाइमिंग एक डिस्टर लगा रहे हैं जो कि
फुल मैकेनिक। बैकग्राउंड खतरनाक आ रहा है, बैकग्राउंड खतरनाक आ रहा है। धड़ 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 आई एम बैक आया अभी तक। नया नया साल है, कमला हसन की बाल है। अभी टाइमिंग चेन पूरा बिता दिए। ऊपर एक लॉक करना, नीचे एक लॉक करना। लॉक करने के बाद आपको ऑलरेडी लास्ट वीडियो में कहता ये नीचे आता है क्रैंक पिन। अभी टाइमिंग पूरा हो गया भैया, यही बंदा सामान लाया। ऊपर कैम लॉक कर लेना, नीचे कैम लॉक क्रैंक लॉक करके कर। अभी तो पूरा फिटिंग हो गया। टाइमिंग को पूरा चिपका दिया। ऑयल डाल दें, 540 ऑयल लगा उसमें। 540 ऑयल डाल के गेज लेवल से कर लेके स्टार्ट करेंगे गाड़ी। पूरा फिटिंग पूरा हो गया बर्बाद। सीनियर मैकेनिक है ना मतलब। देखो गाइस, अभी गाड़ी स्टार्ट हो गया। अभी टाइमिंग चेन का नॉइज भी नहीं आ रहा। टाइमिंग चेन का नॉइज भी नहीं आ रहा। अभी साइलेंट हो गया गाड़ी। ये हमारा बेकार मैकेनिक है ना वर्कशॉप में। देख इसमें ही बोला, इसमें ही बोला। कभी भी टाइमिंग कवर चेंज करे तो ये है टाइमिंग कवर। ऑयल पंप नीचे। भैया लोग, आप लोग अगर टाइमिंग चेंज कर रहे हो तो इसको भी चेंज कर दो। गाइस, लाइक एंड सब्सक्राइब। आप वॉइस बाद में दे दो, क्या बोलते हैं? उसको नहीं भैया, इसके अंदर एक ओरिंग रहता है, उसको चेंज करने का रहता है। उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। जो कि ये VIP लोग लेकर के आए हैं सामान। समझ ना, फिर से एक बार और देखिए। काला काला लगा जा लाला। इधर इधर क्या कर रही है? बावड़े ना पूरे डब्बे में आ गए बोल। देख सकते हैं आप लोग। इसका मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ गाइस, जो कि आप लोग को मालूम नहीं होगा। आप लोग के पास है तो इस तरह लेना, इसमें ऑयल भर के और इस तरह से मारना, तो ऑयल निकलेगा बंदूक की गोली की तरह। इस तरह खुल करके ऑयल इस तरह मारने का है। आप मारोगे तो मालूम होगा। किसी को सामने इस तरह लगा करके से मारना। और ये रहा टाइमिंग।
चेन जो कि और ये रहा। आप लोगों को टाइमिंग लॉक के बाद दिखाते हैं वगैरह। ये रहा टाइमिंग लॉक जो कि यहाँ पे आते हैं, एक उधर से अपोजिट में आते हैं, एक नीचे की साइड में आते हैं जो कि ये रहा जो कि इसको दबाने का ऑप्शन रहता है। 14-15 का पाना लेकर के आप इसको दबाएं, गट से दबाने से ये हेलो फैमिली में एक और भी दिखा रहा हूँ चीज जो कि ये पूरा MGP का सामान है, बट सामान लगाने के वास्ते नो हुंडई का यूज किया है, कोबर ऑयल फिल्टर कोबर। इसमें बोल्ट है अन्य डबल वेट ना हो गया बकरा घाटा भूख लग रही है। हेलो गाइस, ये रहा अल्टरनेटर वैसे डालने सही है। तू सुबह क्या कर वाटर पंप दिखा रहे हैं। अगर आप लोग को किसी को डूबने का मन करे तो इस तरह का ऑयल लेना और उसके अंदर चुल्लू भर ऑयल में डूब मरना। ये रहा टाइमिंग टेंशनर, हाँ पैकिंग जो कि है, प्राइस इसका 975। टेंशनर गार्ड का है, टाइमिंग गार्ड का 235। एक नहीं दो पीस आते हैं जिसका दोनों का प्राइस मिला के 45 है। 490 हेलो गाइस, ये रहा कटिंग प्लेयर जिससे कि ऐसे ऐसे पकड़ के दबाने का पूरा ऑयल सब। ये रही हमारी कार और ये रहा हमारी फरारी और ये रहा हमारी गार्ड, चेन गार्ड। हेलो गाइस, ये है मोंटिंग जो कि ऐसे प्रेस करने पे ऐसे होता है। इधर से वीडियो निकाल दो भैया, कट करता आराम से भाई। हेलो गाइस, हो रहा ग्रीन कलर का खून कि मैं जूम करके दिखा दे रहा हूँ। वो देखो, वो देखो ग्रीन कलर का खून। आज तक किसी का बदन में ग्रीन कलर का खून नहीं मिला आज, लेकिन इसका बदन में मिल गया। वैसा नहीं लाला, मैं बताता था। ग्रीन जो कि आज इसका बदन से निकल रहा है। ये गाड़ी को पूरा ग्रीन ब्लेड लाला, ग्रीन ब्लेड मिल गई। लोग ऐसे DJIS का टाइटल में हमने ये ना से अभी वो। हेलो गाइस, ये रहा वाटर पंप जिसका ग्रीन कलर का खून निकला था। इसको अगर लगा देंगे तो खून बंद हो जाएगा।
देख लो भाई साहब, गार्ड है। फोर पिस्टन, कुछ भी बकवास कर। फोर पिस्टन ही है ना? लग मत करो। नहीं तो मैं थ्री पिस्टन का निकाल रहा हूँ। ये रास्ता गाइड मारुति का न्यू वर्जन गाड़ी, 3 पिस्टन शिफ्ट। और ये रहा हमारा VIP लिफ्ट, और ये रहा शोरूम वाले लिफ्ट, जिसके नीचे अगर कोई भी आ गया तो समझ लो कि खत्म। हाँ बच्चे जी कर रहे हैं। देखो मैं लॉक लगा रहा हूँ, जो कि नीचे का लॉक गुज्जर लाला गुज्जर, ये रहा लॉक। हाँ पकड़ लिया जी। भाई को नीचे गिर गया वो, हाँ फिर बोला ना रे, आप भी देख रहे हो जी। तो घुमा दिया मैं, घुमा दिए रखवा कहीं की नहीं मन। हाँ लॉक हो गया। बैठ जाता नहीं रहने देना। लाला देखो, मैं आज शाम में गेम का रिव्यू ये भेज देख, मैं गेम में जाते इसके अपने को कैसा कर दे।